वालेकुम फ्रेंड्स, आज जिस सिरप को हम रिव्यू करने वाले हैं ये है एडिको सिरप। बेसिकली एडिको सिरप जो है शुगर फ्री है, तो इसलिए आप इसको जो है डायबिटिक पेशेंट्स में भी इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर जो कंपोनेंट प्रेजेंट है ये है अमाइनोफाइलिन प्रेजेंट है, इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड प्रेजेंट है और डाइफेनहाइड्रामाइन प्रेजेंट है एंड डाइफेनहाइड्रामाइन बेस भी है, सही है। और मेंथॉल जो प्रेजेंट है वो एज अ फ्लेवरिंग एजेंट प्रेजेंट है इसके अंदर ये बेसिकली जो है अफेक्टिव एक्सपेक्टोरेंट है बेसिकली, यानी कि जैसे बलगम वगैरह होता है तो उसके अंदर बहुत मुफीद है। ये सिरप जो यूज़ किया जाता है बलगम वाली खांसी के लिए यूज़ किया जाता है और बच्चों और बड़ों में दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी ये बना हुआ है ज़ाफ़ा कंपनी वालों का ही प्रोडक्ट है एंड ज़ाफ़ा इज़ अ गुड लेबॉर्ट्री, तो इट्स गुड टू गो। और ये 120 ml की पैकिंग में आ रहा है। एक चाय का कम चम्मच का जो वॉल्यूम होता है वो 5 ml के बराबर होता है। अच्छा, अब जब इसकी हम खुराक और उसकी बात करते हैं तो बड़ों के लिए इनमें एक या 2 टीस्पून जो है आप यूज़ करेंगे हर दो घंटे के बाद, हर आधे घंटे के बाद 2 घंटे तक, यानी कि बड़ों में 1 या 2 टीस्पून हर आधे घंटे के बाद 2 घंटे तक यूज़ करेंगे और उसके बाद 2 से 4 घंटे के बाद ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। और बच्चों में ये किस तरह से दिया जाता है, जो बच्चों में 2 कैटेगरीज हैं, 2 से 6 साल के बच्चे जैसे होते हैं तो उसके अंदर आधा टीस्पून देंगे हर आधे घंटे के बाद 2 घंटों के लिए, ठीक है। और उसके बाद 2 से 4 घंटों के बाद आप आधा टीस्पून देंगे हर दूसरे या चौथे घंटे में, ठीक है। उसके बाद 6 से 12 साल के बच्चे में 1 टीस्पून आप देंगे आफ्टर आधे घंटे के बाद 2 घंटों तक, ठीक है। उसके बाद 2 से 4 घंटों में 1 टीस्पून आप इन्हें देंगे, ठीक है। इसके अलावा कोई ख़ास इसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, लेकिन हाँ, इसके जो कंपोनेंट्स हैं, जो मैंने आपको बेसिक कंपोनेंट्स बताए थे, इनमें से किसी चीज़ के साथ आपकी एलर्जी होगी तो फिर ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो सकता है, अदरवाइज़ कोई ख़ास इसका नहीं है। लेकिन ये अफेक्टिव एक्सपेक्टोरेंट है, अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए बेस्ट है और शुगर फ्री है, इसलिए डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बड़े ईजीली इसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, और चीज़ एक जो मैं हमेशा बताती हूँ कि एक्सपायरी प्लीज़ चेक कर लिया कीजिए, क्योंकि एक्सपायरी के बाद जो इसके अंदर कंपोनेंट्स होते हैं वो डिग्रेड हो जाते हैं और वो टॉक्सिक भी हो सकते हैं बॉडी के लिए। बच्चों के लिए, बड़ों के लिए मेडिसिन की एक्सपायरी ज़रूर चेक करें। इसकी 1125 है तो दिस इज़ गुड टू गो, आप यूज़ कर सकते हो आराम से। और हमेशा रिलायबल फार्मेसी से, अपने करीबी रिलायबल फार्मेसी से चीज़ें ख़रीदा करें, क्योंकि फार्मेसी आपको मेडिसिन दे रहे हैं तो वहाँ पे फार्मासिस्ट भी होते हैं, आप उनसे भी डिटेल्स पूछ सकते हैं चीज़ों के बारे में, वो आपको गाइड करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसके बारे में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं कोशिश करूँगी जवाब देने की। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।